सभी भाइयों को नमस्कार। स्वागत है आपका गवर्नमेंट एग्जाम प्रिपरेशन चैनल में। जो हम लोग का अध्याय संख्या 17 का प्रश्न उत्तर चल रहा है, बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों का कलेक्शन, जिसको हम लोग बहुत ही धैर्यपूर्वक कर रहे हैं और आशा है कि आप लोग भी धैर्यपूर्वक उसको सुनेंगे और अच्छे से अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे होंगे। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न 2 पार्ट जो है अपलोड हो चुका है, लिंक जो है मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। और 100% कोर्स पूरा हो चुका है, थ्योरी पार्ट और कंप्लीट हो चुका है पूरा का पूरा। प्रश्न उत्तर चल रहा है, इसके बाद जो है मॉक टेस्ट चालू होंगे, ठीक है। और एकदम जो है बेसिक से जो है पूरा एडवांस तक बताया गया है, आप लोग जाके उसमें देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में हर चैप्टर को पढ़ना होगा तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो भी नई बहनें हैं उनको सूचना दे रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न कि डीपीटी के उपयोग से रोकथाम होता है, ठीक है। डीपीटी के उपयोग से क्या रोकथाम होता है? क्षय रोग का, डिप्थीरिया का, पोलियो का, उपरोक्त सभी का। तो 61 का जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी, यानी कि डिप्थीरिया का, ठीक है। देखिए डिप्थीरिया की डीपीटी के उपयोग से डिप्थीरिया का रोकथाम होता है। डिप्थीरिया यह रोग कैसा है? कोरोनी बैक्टीरियम डिप्थीरिया नामक जीवाणु से होता है। इस रोग से गले की झिल्ली बन जाती है और श्वास अवरोध होता है। सांस लेने में क्या होती है? दिक्कत होती है। डिप्थीरिया में क्या होती है? गले में एक झिल्ली बन जाती है, जिससे क्या होती है? सांस लेने में समस्या होती है। यह रोग जो है अधिकतर संक्रमित रोग से फैलता है। इस रोग के जो जीवाणु रोगी हैं थूक खंखार से बाहर निकलते रहते हैं, ठीक है। जो डीपीटी है कि टीका लगवाने से डिप्थीरिया, पर्टूसिस और टिटनेस जैसे संक्रामक रोगों से बचा जा सकता है। डिप्थीरिया, कुकुर खांसी और टिटनेस, ठीक है, काली खांसी, इससे बचा जा सकता है। 3 चीज़ें हैं, ध्यान रखिएगा। और इसमें देखिए पर्टूसिस और टिटनेस नहीं था, इसीलिए सिर्फ जो है बी वाला पार्ट ही सही होगा, ये ध्यान रखना है आपको। तीसरे प्रश्न पे प्रश्न संख्या 62 पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तीव्र उठारात्र संबंधी संक्रमण गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन पैदा करने वाला एक जलजनित रोग है, ठीक है। तीव्र उठरांत्र संबंधी यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन पैदा करने वाला एक जलजनित रोग है। हैजा है, रेबीज है, निमोनिया है या कुष्ठ रोग है। तो जो 62 है उसका उत्तर हो जाएगा आपका ए, यानी कि हैजा, ठीक है। देखिए हैजा क्या है? एक संक्रामक रोग है। यह रोग जो है मक्खियों द्वारा फैलता है, जो विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु के कारण होता है। हैजा किससे फैलता है? तो विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु से फैलता है। यह एक जो है जलजन्य रोग है। यह किसी पीड़ित व्यक्ति के मल से, मूत्र से और उल्टी के जरिए दूसरे व्यक्ति तक पहुंच जाता है। मल, मूत्र और उल्टी के जरिए पहुंचता है। हैजा के बचाव के लिए आसपास के नालों अथवा जलयुक्त गंदे स्थानों को ब्लीचिंग पाउडर से संक्रमण मुक्त करा देना चाहिए। जो भी आसपास के नाले हैं वहाँ पे जो है ब्लीचिंग पाउडर डाल के संक्रमण मुक्त जो है उसको करा देना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन संख्या 63 पे आते हैं। कुष्ठ रोग यानी कि लिप्रोसी को नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जानते हैं लिप्रोसी को? एंजाइमा के नाम से, हैंसन रोग को, गौचर रोग या हजिकिन रोग। तो इसको तो हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं 63 वाले प्रश्न को। इसको जो हैंसन रोग नाम से जानते हैं कुष्ठ रोग को, जिसको कोढ़ भी कहते हैं, ठीक है। कोढ़ या कुष्ठ रोग एक संचारणशील रोग है, इसे हैंसन रोग कहते हैं। संचारणशील मतलब कि एक से दूसरे में फैलने वाला ये रोग है, ठीक है। यह माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक जीवाणु से होता है। किससे होता है? माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक जीवाणु से होता है। इस रोग का प्रभाव जो है त्वचा पर, तंत्रिकाओं पर, अंगुलियों और पंजों पर पड़ता है। किस पे पड़ता है? त्वचा पर, तंत्रिका पर, अंगुलियों और पंजों पर पड़ता है। इस रोग के उपचार के लिए एमडीटी यानी कि मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट का उपयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट का उपयोग किया जाता है। और जो मेन पॉइंट था कि कुष्ठ रोग का क्या कहते हैं? हैंसन रोग कहते हैं, ये ध्यान रखना है आपको। और माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक जीवाणु से ये होता है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन संख्या 64 पे आते हैं। एक जीवाणु डैश संबंधी रोग है, ठीक है। डैश इसमें से कौन सा जो है जीवाणु संबंधी रोग है? मायोकार्डियल अतिक्रमण, उपदंश, पोलियो या दाद। जो 64 है उसका उत्तर हो जाएगा आपको जो है बी, यानी कि उपदंश जो है
क्या है, जीवाणु संबंधी रोग है। तो सिफिलिस यानी कि उपदंश रोग जो है ट्रेपोनेमा पैल्डियम जीवाणु कारण होता है। किससे होता है, ट्रेपोनेमा पैल्डियम जीवाणु कारण होता है। इस रोग से शिशन अंग प्रभावित होता है। पोलियो इंट्रोवायरस से होता है। पोलियो जो है वायरस से होने वाला रोग है। दाद ट्राइकोफाइटन जो है ब्लूकोसम नामक एक कवक से होता है और इसमें त्वचा पर लाल रंग के चकत्ते पड़ जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 65 पे आते हैं। ट्यूबरक्लोसिस के विरुद्ध मुख्यतः कौन सी वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है। इसको भी आप लोग कई बार पढ़ चुके हैं। ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी, इसको रोकने के लिए कौन सा जो है वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है, बीसीजी का, डीपीटी का, एचआईवी का या बेलसियला का। जो 65 है उसका उत्तर हो जाएगा यानी कि बीसीजी का प्रयोग करते हैं। तपेदिक रोग यानी कि ट्यूबरक्लोसिस को सामान्यतः जो है टीबी भी कहते हैं। यह यक्ष्मा या काक रोग भी कहते हैं। इसको ध्यान रखिएगा, नाम क्लियर रखिएगा। एक एक रोग के कई नाम हैं। किसी भी नाम को किसी नाम के टर्म से पूछा जा सकता है आपको फंसाने के लिए। इसके जीवाणु शरीर के किसी भी भाग को प्रभावित कर सकते हैं, लेकिन सर्वाधिक यह जो है फेफड़ों पर आक्रमण करते हैं इसके जीवाणु। ठीक है, किसके, टीबी के। यह एक संक्रामक रोग है यानी कि दूसरे तक फैलने वाला रोग है जो कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु से फैलता है। ये मुंह से थूकते समय थूकने से या चूमने से प्रसारित होता है। इस रोग के बचाव हेतु बच्चों को बीसीजी का यानी कि बैसिलस कैलमेटी-ग्यूरिन, ये फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, का टीका लगाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बीसीजी का टीका किसके संरक्षण के लिए होता है, सेम प्रश्न है। गलफड़े के लिए, क्षय रोग के लिए, कुष्ठ रोग के लिए या टिटनेस के लिए। तो 66 है उसका उत्तर हो जाएगा बी यानी कि क्षय रोग यानी कि टीबी के लिए होता है। बीसीजी यानी कि बेसिल कैलमेटी-ग्यूरिन का टीका जो है क्षय रोग की रोकथाम के लिए होता है। टीबी रोग के लिए माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु उत्तरदायी होता है। जर्मन वैज्ञानिक रॉबर्ट कोच ने टीबी के जीवाणु की खोज की थी। एक एक्स्ट्रा मिला है पॉइंट कि जर्मन के वैज्ञानिक रॉबर्ट कोच ने टीबी के जीवाणु खोज की थी। देखिए ध्यान से, इतना बार जो है हम लोग दोहरा चुके हैं प्रश्नों को बार बार एकदम रट गया होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 67 पे आते हैं। चलिए, मेलियोडिसिस क्या है। मेलियोडिसिस क्या है, त्वचा पर लाल चकत्ते, संक्रामक रोग, स्मरण शक्ति में क्षति या जोड़ों में पुराना दर्द। तो इसका उत्तर हो जाएगा सी यानी कि एक संक्रामक रोग है मेलियोडिसिस। ऑप्शंस के हिसाब से थोड़ा और जान लेते हैं इसके बारे में। मेलियोडिसिस जो है एक संक्रामक रोग है जो जीवाणु द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है, जीवाणु द्वारा। संक्रामक रोग वे रोग हैं जो किसी ना किसी रोग जनित कारकों यानी कि रोगाणु जैसे प्रोटोजोआ हो गया, कवक हो गया, जीवाणु, वायरस इत्यादि के कारण होते हैं। क्या है, जो है ये रोगाणु जैसे प्रोटोजोआ, कवक, जीवाणु, वायरस इत्यादि के कारण होता है। संक्रामक रोगों में एक शरीर से अन्य शरीर में फैलने की क्षमता होती है। मतलब एक व्यक्ति जो है किसी तरह से कांटेक्ट में आ जाए तो सबका हालांकि फैलने का तरीका अलग होता है, लेकिन कांटेक्ट से होता है, चाहे एयर कांटेक्ट से हो, शारीरिक कांटेक्ट से हो, चाहे जैसे भी हो। ठीक है, मलेरिया हो गया, टाइफाइड हो गया, चेचक हो गया, इन्फ्लुएंजा हो गया, संक्रामक रोग के क्या है, ये उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 68 पे आते हैं। कौन सी बीमारी दिल से संबंधित नहीं है। नहीं है की बात हो रही है। इन्फ्लुएंजा है, कार्डियोमायोपैथी है, डिप्थीरिया है या माइकोकार्डियल रप्चर है। ठीक है, तो 68 का जो उत्तर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा सी यानी कि डिप्थीरिया। ठीक है, डिप्थीरिया को हम लोग देख रहे थे कि इसमें गले में क्या बन रही थी, एक झिल्ली बन रही थी जिससे सांस लेने में सांस संबंधी समस्या क्रिएट हो रही थी। बाकी जो है ये सब जो है दिल की बीमारियां हैं, जो तीनों हैं इसको छोड़ के। तो डिप्थीरिया जो है दिल की बीमारी नहीं है बल्कि गले से संबंधित बीमारी है। इस बीमारी में जो है कोरोना बैक्टीरियम डिप्थीरिया नामक जीवाणु से होता है। इसे रोग में गले में कृत्रिम झिल्ली बन जाती है। यह रोग अधिकांशतः संक्रमित दूध के माध्यम से फैलता है। जो संक्रमित दूध होता है उसके माध्यम से फैलता है। इस रोग के जीवाणु रोगी जो है थूक, खंखार और दस्त आदि माध्यम से बाहर निकलते हैं। थूक से, खंखार से, दस्त के माध्यम से बाहर निकलते हैं। इस रोग के बचाव के लिए डीपीटी का टीका लगवाना चाहिए और सफाई पर पूरा ध्यान देना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 69 पे आते हैं। मानव में बैक्टीरिया के संक्रमण का सबसे आम इलाज क्या है। जो मानव है उसमें बैक्टीरिया का सबसे आम इलाज क्या है। एस्पिरिन है, एंटीबॉडी है,
एंटीबायोटिन है, एंटीजन है। तो जो 69 है उसका उत्तर हो जाएगा सी, यानी कि एंटीबायोटिक्स है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, जो मानव में बैक्टीरिया के संक्रमण का सबसे आम इलाज है वो क्या है? एंटीबायोटिक है। क्या है? एंटीबायोटिक है, जो जीवाणु के विकास को रोकता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 70 पे आते हैं। हाल ही में मिट्टी में बैक्टीरिया संवर्धन का एक नई विधि का प्रयोग करके खोजी गई नवीनतम एंटीबायोटिक कौन सी है, जो जिसे दवाओं के प्रति बढ़ती प्रतिरोध से लड़ने में मदद करने की उम्मीद है? ठीक है, हाल ही में मिट्टी में बैक्टीरिया संवर्धन की एक नई विधि का प्रयोग करके खोजी गई नवीनतम एंटीबायोटिक कौन सा है, जिसे दवाओं के प्रति बढ़ती प्रतिरोध से लड़ने में मदद करती है? वो टिक्सोबायोटिक्टिन है, डालवैक्सिन है, सिफेपाइम है, या डेप्टोमाइसिन है? तो 70 जो है, 70 का उत्तर हो जाएगा ए, यानी कि टिक्सोबैक्टिन है। हाल ही में मिट्टी बैक्टीरिया संवर्धन की एक नई विधि का प्रयोग करके खोजी गई नवीनतम जो है एंटीबायोटिक टिक्सोबायोटिन है, जिसमें दवाओं के प्रति बढ़ते प्रतिरोध से लड़ने की में मदद करने की उम्मीद है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 71 पे आते हैं। धैर्य बनाए रहिए, धैर्य का बड़ा रोल है। ठीक है, हम लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं, अभ्यास में लगे हुए हैं, और मेरी गारंटी है कि हम लोग जो है सफलता पा के ही रहेंगे। बस हमारा आत्मविश्वास है, और आपका आत्मविश्वास भी बिल्कुल डगमगाना नहीं चाहिए। सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है कोर्स पे, और उस पर रिवीजन जो है बार बार करना है। ध्यान रखिएगा। डैश एक यौन संचालित जानलेवा बीमारी है, कौन सा है? मलेरिया है, पीलिया है, एड्स है, या टाइफाइड है? तो ये तो बहुत ही आसान प्रश्न है, 71 का हो जाएगा सी, यानी कि एड्स क्या है? यौन संबंध बनाने से जो फैलने वाला बीमारी है, और यह क्या है? जानलेवा बीमारी भी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 72 पे आते हैं। डैश यौन संक्रमित बीमारी नहीं है, इसमें से कौन सा यौन से संक्रमित बीमारी नहीं है, बाकी सब है? तो गोनोरिया है, सिफिलिस है, कैडिडियासिस है, या मस्से है? तो 72 को जो उत्तर हो जाएगा वो जाएगा सी, यानी कि कैडिडियासिस है। तो इसको देख लेते हैं। सिफिलिस, जेनेटिकल हर्पीज, जननांगों पर या पर मस्से या दाने, क्लैमिडिया, स्केबीज, फ्यूबिक लाइस, HIV, गोनोरिया आदि जो सभी जो हैं यौन संक्रमित रोग हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज हैं। ध्यान रखिएगा, या इसे गुप्त रोग भी के प्रकार में रखा गया है, जबकि कैडियासिस जो है एक कवक संक्रमण संबंधी रोग है, ये कवक से फैलने वाला रोग है। ठीक है, इसको आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 73 पे आते हैं। निम्नलिखित रोगों में कौन सा एक अनुवांशिकी विकार है? ये अनुवांशिकी मतलब कि जो माँ बाप से यानी अनुवांशिकी से मिलता है ये। तो ऑप्शन है थैलेसीमिया, एनीमिया, रतौंधी, या कैंसर। जो 73 है इसका उत्तर हो जाएगा ए, यानी कि थैलेसीमिया जो है ये अनुवांशिकी रोग है। थैलेसीमिया एक अनुवांशिकी विकार है, यह बच्चों को माता पिता से अनुवांशिकी तौर पर मिलने वाला रक्त रोग है। कौन सा है? रक्त रोग है। थैलेसीमिया में देखिए क्या होता है। थैलेसीमिया क्या है? ऑटोसोमल अप्रभावी अनुवांशिकी विकार है। यह तब होता है जब जनकों में संतति में प्रवेश करता है, जब दोनों जनक जीन वाहक होते हैं, यानी कि विषमयोगी होते हैं, तब जो है ये फैलता है। क्या? थैलेसीमिया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 34 पे आते हैं, 74 पे आते हैं, 34 निकल गया। निम्नलिखित में से कौन सा जो है असंचरणीय रोग है? असंचरणीय मतलब कि जो है संक्रामक नहीं है। खसरा है, जलतांग है, रोहिणी है, या मधुमेह है? तो जो 74 है इसका उत्तर हो जाएगा डी जो है मधुमेह, यानी कि शुगर जो है असंचरणीय रोग है। अगर शुगर के बीमार लोगों के पास अगर जाके बैठते हैं तो आपको जो है शुगर नहीं होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे इसको देख लेते हैं थोड़ा सा शुगर के बारे में। ये बहुत ही कॉमन बीमारी हो गई आजकल, ये शरीर का दीमक की तरह काम करता है, शरीर को धीरे धीरे खोखला कर देता है। मधुमेह जो है अग्नाशय से संबंधित रोग है, अग्नाशय से संबंधित रोग है, ध्यान रखिएगा। जो इंसुलिन का अपर्याप्त स्राव नहीं होने के कारण होता है। इंसुलिन जो है अग्नाशय से सही तरीके से नहीं निकल रही होती है, तब यह रोग होता है। इंसुलिन यकृत और पेशियों में ग्लाइकोजन संचित करने में मदद करता है। इसका पर्याप्त मात्रा में स्राव नहीं होने पर यकृत में ग्लाइकोजन का उपयोग नहीं हो पाता है। ग्लाइकोजन की मात्रा धीरे धीरे क्या हो जाती है? समाप्त होने लगती है। ऐसी स्थिति में तंतु में प्रोटीन संचित वसा शर्करा में परिवर्तित होने लगता है। क्या होता है? जो
तंतुओं में स्थित प्रोटीन होती है और संचित शर्करा वसा होता है वो शर्करा में परिवर्तित होने लगता है। इससे रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है और यह जो है शर्करा मूत्र के माध्यम से बाहर निकलने लगता है, जिसे मधुमेह की संज्ञा दी जाती है। अतः मधुमेह जो है असंचरणीय बीमारी है। कहने का मतलब है कि मधुमेह जो है असंचरणीय बीमारी है, यानी कि संक्रामक नहीं है। अगर किसी व्यक्ति के पास जिसको मधुमेह है, शुगर है, उसके पास अगर बैठते हैं तो आपको जो है कोई समस्या नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं, कोई क्वेश्चन संख्या 75 पे आते हैं। वर्णांधता हमारे शरीर में किस कोशिका को की गड़बड़ी के कारण होता है? वर्णांधता जो है हमारे शरीर में किस कोशिका गड़बड़ी के कारण होता है? इसको देखिए, ऑप्शन दिया हुआ है श्वेत रुधिर कण, शंकु कोशिका, लाल कोशिका या न्यूरॉन। जो 75 है इसका उत्तर हो जाएगा बी, यानी कि शंकु कोशिका कारण जो होता है। ये देखिए, जो वर्णांधता है ये शंकु कोशिका के कोन सेल में की गड़बड़ी के कारण उत्पन्न होता है। यह एक प्रकार का क्या है, अनुवांशिकी रोग है, यानी कि माँ बाप को होगा तो आपको भी होगा। इसमें डाल्टोनिज्म नामक से जाना जाता है। इस रोग में ग्रसित व्यक्ति में लाल और हरे रंग को पहचानने की क्षमता नहीं होती है। अगर लाल और हरा रंग एक ही जगह होता है तो उसकी आंखें जो है चौधियाने लगती है, उसको जो है सही से दिखाई नहीं देता है। इस वर्णांधता में ये समस्या आती है और ये टेस्टिंग होती है। अगर गवर्नमेंट जॉब के जाते हैं आप तो मेडिकल में टेस्टिंग करते हैं कि आपको कहीं जो है वर्णांधता तो नहीं है, मतलब कि इस चीज़ को चेक करते हैं, ठीक है। यह लिंग संबंधी रोग है जिसकी वाहक स्त्रियां होती हैं तथा पुरुष में मुख्यतः प्रभावित होता है। स्त्रियों में यह रोग तभी होता है जब उसके दोनों जो है गुणसूत्र प्रभावित होते हैं। देखिए, स्त्रियों वाहक होती हैं, प्रभावित पुरुष होता है, और ये बहुत कम चांस होता है कि महिलाएं इससे प्रभावित हों। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 76 पे आते हैं। विल्सन रोग एक अनुवांशिकी रोग है जिसमें शरीर में अत्यधिक मात्रा में संचय होता है। क्या? कॉपर, कैल्शियम, आयरन या सोडियम। विल्सन रोग में शरीर में अत्यधिक मात्रा में क्या संचित होता है? तो 76 का उत्तर हो जाएगा ए, यानी कि कॉपर, ठीक है। तो विल्सन रोग के बारे में थोड़ा सा जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। विल्सन रोग एक दुर्लभ अनुवांशिकी विकार है जो मनुष्य के शरीर में पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होती है, चलती रहती है। मनुष्य स्वस्थ रहने के लिए अल्प मात्रा में कॉपर तत्व की आवश्यकता होती है, तो शरीर में कॉपर की अधिकता से विल्सन रोग नामक रोग जो है उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। विल्सन रोग से प्रभावित होने वाले अंग जैसे हैं गुर्दा है, आँख है, मस्तिष्क है। विल्सन रोग में मानव यकृत में अधिक मात्रा में कॉपर जमा हो जाता है। क्या होता है, जो मानव की यकृत है उसमें जो अधिक मात्रा में कॉपर जमा हो जाता है। यह रोग व्यक्ति के जीवन में किसी उम्र में भी हो सकता है। विल्सन रोग के लक्षण क्या है? शारीरिक थकान होने लगती है। पैर और आँखों में क्या होती है, कार्निया के चारों ओर हल्के भूरे रंग से छल्ले बनना इत्यादि शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 77 पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जन्म गड़बड़ी सेक्स से जुड़ी हुई है, ठीक है। कौन सी गड़बड़ी जो है सेक्स से जुड़ी हुई है? पुटीय तंत्रिका, हीमोफीलिया, वर्णहीनता या पीकेयू। जो 77 है उसका उत्तर हो जाएगा बी, यानी कि हीमोफीलिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा इसकी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। अधिरक्तस्राव यानी कि हीमोफीलिया मानव में होने वाला एक लिंग संलग्न रोग है। इस रोग से पीड़ित व्यक्ति में चोट लगने से होने वाला रक्तस्राव जल्दी बंद नहीं होता है, ठीक है, जल्दी बंद नहीं होता है। इसमें यह रोग जो है वंशानुगति द्वारा पीढ़ी दर दूसरे से पीढ़ी में पहुंच जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 78 पे आते हैं। ध्यान रखिएगा, हर क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से इसमें दिया गया है और हम लोग जो है अच्छे से उसको कर भी रहे हैं। तो चलिए प्रश्न पे आते हैं। मधुमेह समानता जो है किसका परिणाम है? जो मधुमेह जो है समानता किसका परिणाम है? कम इंसुलिन स्राव का, कम थायरॉक्सिन स्राव का, कम ईस्ट्रोजन स्राव का, या इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका उत्तर हो जाएगा 78 का हो जाएगा ए, यानी कि कम इंसुलिन स्राव का। जो मधुमेह है उस समानता जो है कम इंसुलिन स्राव के कारण होता है। मधुमेह या अग्नाशय से संबंधित रोग है जो इंसुलिन के कम स्राव के कारण उत्पन्न होता है। यह जो है अग्नाशय से संबंधित रोग है, इसमें क्या होता है, इंसुलिन का स्राव कम होता है। प्रोटीन और वसा जो है किस में कन्वर्ट होने लगते हैं, शर्करा में कन्वर्ट होने लगते हैं, जिससे जो है ब्लड में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है और मधुमेह हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 79 पे आते हैं। हीमोफीलिया किसका एक उदाहरण है? कमी के कारण होने वाला का, आनुवांशिक रोग का, संक्रामक रोग का या व्यवसाय संबंधी रोग का? तो 79 का जो उत्तर है वो है बी, यानी कि आनुवांशिक रोग है हीमोफीलिया। अभी हम हीमोफीलिया के बारे में लोग पढ़े हैं। हीमोफीलिया का आनुवांशिक रोग है जिसमें शरीर के बाहर बहता हुआ रक्त जमता नहीं है, और कहीं कट गया तो जल्दी जो है रक्त जो है थक्का नहीं जमता है। यह बीमारी रक्त में थ्रोम्बोप्लास्टिन नामक पदार्थ की कमी के कारण होता है।
देखिए थर्मोप्लास्टिन क्या करता है, एक जो है जाला बना देता है, जहाँ भी कट लगता है वहाँ जाला बना देता है और जो है ब्लड को रोक देता है। इस रोग में, हीमोफीलिया रोग में थर्मोप्लास्टिन नामक जो पदार्थ की कमी होती है ब्लड में। थर्मोप्लास्टिन में खून से शीघ्र थक्का कर देने वाली की क्षमता होती है। खून में इसके न होने से जो है खून का बहना बंद नहीं हो पाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 80 पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस उच्च स्तर में उपस्थिति से मधुमेह हो जाता है? ठीक है, किसके उच्च स्तर में उपस्थिति से जो है मधुमेह हो जाता है, डायबिटीज हो जाता है? तो 80 का उत्तर ऑप्शन है फ्रक्टोज, सुक्रोज, ग्लूकोज या सैकराइड। तो 80 का जो उत्तर हो जाएगा सी, यानी कि ग्लूकोज से। ठीक है, ग्लूकोज की उपस्थिति का कारण ऐसा हो जाता है। तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। मानव शरीर में जो है ग्लूकोज की स्तर उच्च होने से मधुमेह यानी कि डायबिटीज हो जाता है। मधुमेह की अवस्था में अग्नाशय की कोशिकाएं इंसुलिन हार्मोन बनाना क्या कर देती हैं, बंद कर देती हैं, जिससे क्या होता है, शर्करा का उपाचन नहीं हो पाता है और पेशाब एवं रक्त में शर्करा का मात्रा अधिक हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 81 पे आते हैं। आमतौर पर वर्णनात्मकता, कलर ब्लाइंडनेस जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, क्या है? एक आनुवंशिकी प्रकृति है, एक गैर आनुवंशिकी प्रकृति है, जीवन शैलीगता बीमारी है, या प्रकाश में अनावरण के कारण होता है? तो जो 81 का उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, यानी कि अभी पढ़ चुके हैं, आनुवंशिकी बीमारी है ये। तो वर्णनता जो है आंखों का एक रोग है, यह आनुवंशिकी प्रकृति का होता है, जिसमें मनुष्य का एक या एक से अधिक रंगों का बोध नहीं हो पाता है। बताए तो कि अगर एक ही जगह अगर लाल हरा है तो उसको जो है अंतर करने में क्या होती है, समस्या क्रिएट हो जाती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 82 पे आते हैं। हीमोफीलिया क्या है? ठीक है, हीमोफीलिया क्या बताइए? तो आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, सारे वो पॉज करके, मैं इसका डायरेक्ट उत्तर बता दे रहा हूँ। बेसिक उत्तर हो जाएगा यानी कि यह एक रोग है जो रक्त का थक्का उत्पन्न करने वाले कारकों के लिए जिम्मेदार जीन का अनुपस्थिति कारण होता है। ठीक है, जो थ्रोम्बोबिन होता है उसकी जो है उपस्थिति इसमें नहीं होती है, जिसके कारण क्या होता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन जिसको कहते हैं वो इसमें ब्लड में नहीं होता है। इसके कारण क्या होता है, रक्त में थक्का जम नहीं पाता है, वही रोग है, हीमोफीलिया है, और ये आनुवंशिकी नेचर का है। हीमोफीलिया जो है एक आनुवंशिकी बीमारी है। ये एक सामान्यतः व्यक्ति में चोट लगने पर औसतन जो है 2 से 7 मिनट की रुधिर का थक्का बन जाता है, जिससे रुधिर का बहना बंद हो जाता है। हीमोफीलिया रोगी को चोट के काफ़ी समय 1.5 घंटे से 24 घंटे तक थक्का नहीं जमता है। ठीक है, जब रुधिर बराबर बहता रहता है, इसलिए इसे रक्तस्रावण रोग भी कहते हैं। यह रोग जो है प्रायः पुरुषों में ही पाया जाता है। इसकी वंशागत शैली जो है जैसे वर्णांता की है, वर्णांता में भी यही होता है, मैक्सिमम पुरुषों में होता है। इस तरह से जो है हीमोफीलिया में भी मैक्सिमम पुरुषों में ही होता है, औरतों में होने के चांस कम होते हैं इसके। क्वेश्चन संख्या 83 पे आते हैं। प्रोटीन की कमी से निम्न में से कौन सी बीमारी होती है? क्वासिकोर, रिकेट्स, बेरी या स्कर्वी? तो 83 का उत्तर हो जाएगा ए, यानी कि क्वासिकोर होता है। आसान प्रश्न है। तो क्वासिकोर रोग जो है किसकी कमी से होता है? प्रोटीन की अल्पता से यानी कि कमी से होता है। एक वर्ष से अधिक आयु के बच्चों में पोषण या माँ के दूध के स्थान पर उच्च कैलोरी परंतु अल्प प्रोटीन वाला आहार देने से होता है। इसमें मांसपेशियां लटक जाती हैं और हाथ पैर जो है पतले हो जाते हैं तथा वृद्धि एवं मस्तिष्क का विकास रुक जाता है। ठीक है, मस्तिष्क की वृद्धि रुक जाती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 84 पे आते हैं। लौह की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? बेरी, टिटनी या क्वासिकोर या रक्तलप्ता? तो आसान प्रश्न है। 84 का उत्तर हो जाएगा डी, यानी कि रक्तलप्ता होती है, एनीमिया जिसको कहते हैं, आयरन कमी से। खून में आयरन की कमी से जो है हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, जिसके कारण जो है एनीमिया अर्थात रक्तलप्ता नामक रोग होता है। आयरन हमारे शरीर में लाल कोशिकाओं का निर्माण करता है। ये कोशिकाएं जो है ही शरीर में हीमोग्लोबिन बनाने का कार्य करती है, इसलिए जो है आयरन कमी से हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, जो प्रायः जो है महिलाओं में, ये रोग प्रायः महिला में होती है, क्योंकि जो है इनको माहवारी के दौरान ब्लीडिंग होता रहता है बार बार। ठीक है, तो खास तौर से जैसे आयरन वाले पदार्थ हो गए, जैसे आपको चुकंदर खाना चाहिए, सेब खाना चाहिए, इस तरह की चीज़ों का सेवन करना चाहिए। अगर और समस्या हो तो जो है आयरन कैल्शियम की गोली लेना चाहिए। हाइपोकैलमिया की कमी के कारण होता है। हाइपोकैलमिया जो है किसकी कमी के कारण होता है? कैल्शियम, पोटेशियम, आयोडीन या आयरन? जो 85 है उसका उत्तर हो जाएगा बी, यानी कि पोटेशियम कारण होता है। मनुष्य के शरीर में जो है पोटेशियम की कमी से जो है हाइपोकैलमिया नामक रोग हो जाता है। यह हड्डियों के बीच यूरिक एसिड को जमा होने से रोकता है। ठीक है, क्या करता है ये? यूरिक एसिड मतलब हड्डियों के बीच यूरिक एसिड को जमा होने से रोकता है, जो गठिया रोग या ऑस्टियोपोरोसिस रोग के कारण हो जाता है।
इसका मुख्य स्रोत जो है मांस है, दूध है, अनाज है, फल है, आदि सब्जियां हैं, इसको लेना चाहिए। क्वेश्चन संख्या 86 पे आते हैं। आयोडीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? बहुत ही आसान प्रश्न। रिकेट्स होता है, स्वकर्वी, गंडमाला या विकास का रुकना। तो 86 जो है उसका उत्तर हो जाएगा आपका सी यानी कि गंडमाला। ठीक है। आयोडीन की कमी से जो है ग्वाइटर यानी गंडमाला रोग होता है। इसमें क्या होता है? थायराइड ग्रंथि जो है मनुष्य के गले में श्वास नली के दोनों तरफ पाई जाती है। इसमें दो हार्मोन्स जो आयोडीन से बने होते हैं स्रावित होते हैं, थ्रैक्सिन T4 और ट्राई आयोडोथ्रैक्सिन T3। ये जो हार्मोन्स जो है शरीर में मेटाबॉलिक गतिविधियों को तेज कर शरीर की गतिशीलता बनाए रखते हैं। इसके अलावा शरीर में ताप को, तंत्रिका तंत्र को और जननांगों के सामान्य कार्य को बढ़ावा देते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 87 पे आते हैं। घेघा नामक जो रोग है इसकी किसकी कमी के कारण ये उत्पन्न होता है? जिंक की कमी के कारण, कैल्शियम, आयोडीन या क्लोरीन। जो 87 है उसका उत्तर हो जाएगा सी यानी कि आयोडीन की कमी के कारण जो है घेघा रोग होता है। तो घेघा या गंडमाला नामक रोग जो है आयोडीन की कमी के कारण जो होता है। हमारे शरीर में थायराइड ग्रंथि फैलने लगती है तथा ये फैल कर बाहर की ओर निकल आती है। इस रोग को जो है घेघा या गंडमाला नामक रोग कहते हैं। इसमें क्या होता है? थायराइड ग्रंथि जो है वो फैलने लगती है, सूज जाती है, फैल के जो बाहर निकल लगती है, इससे जो है गला सूजा सूजा दिखाई देता है। तो आयोडीन कमी से रोग होता है। क्वेश्चन संख्या 88 पे आते हैं। रक्तलप्ता यानी कि एनीमिया स्थिति किसकी वजह से होती है? प्लेटलेट्स की कमी से, आरबीसी की कमी से, डब्ल्यूबीसी की कमी से या ऑक्सीडेंट की कमी से। तो 88 उत्तर जाएगा, 88 का उत्तर होगा वो हो जाएगा बी यानी कि आरबीसी कमी से। रक्तलप्ता यानी कि एनीमिया जो है साधारण मतलब है रक्त की कमी, खून की कमी। यह जो है लाल रक्त कोशिका यानी कि आरबीसी में पाए जाने वाले हीमोग्लोबिन की संख्या में कमी होने से होता है। और आरबीसी में जो हीमोग्लोबिन है उसकी कमी हो जाती है तो जो है कहते हैं कि एनीमिया हो गया है। हीमोग्लोबिन के अणु में अनचाहे परिवर्तन आने से भी रक्त अल्पता के लक्षण प्रकट हो जाते हैं। क्वेश्चन संख्या 89 पे आते हैं। शरीर में किस हार्मोन्स की कमी के कारण जो है घेघा गॉइटर रोग होता है? ठीक है, अभी पढ़ चुके हैं। थॉक्सिन के कारण, एड्रेनालिन, टेस्टोस्टेरोन या एस्ट्रोजन। तो 89 का जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए यानी कि थॉक्सिन। थॉक्सिन हार्मोन की कमी के कारण जो है घेघा गॉइटर रोग होता है। यह शरीर में आयोडीन की कमी के कारण उत्पन्न होता है। इसके कारण जो है थायराइड ग्रंथि के आकार में बहुत वृद्धि हो जाती है। थॉक्सिन की अधिकता जो है कारण जो है टॉक्सिन गॉइटर रोग होता है। इसमें जो है आंखें फूलकर नेत्र गोटर से बाहर निकल आती है। ठीक है, आंखें नहीं, गला। ठीक है, क्वेश्चन संख्या 90 पे आते हैं। सूखा रोग निम्न में से किसे प्रभावित करता है? मांसपेशियों को, तंत्रिका को, कंकाल को या आंखों को। तो सूखा रोग जो है 90 का उसका उत्तर हो जाएगा सी यानी कि कंकाल को। ठीक है, सूखा रोग जो है कंकाल यानी कि स्केलेटन तंत्र को प्रभावित करता है, हड्डियाँ टेढ़ी हो जाती हैं, विटामिन डी कमी इस कारण होता ही है। तो मैं थोड़ा सा लास्ट टाइम जल्दीबाजी इसलिए कर दिया ताकि ये हम लोग प्रश्न जो है बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं पिछले चैप्टरों में और काफ़ी इस पर अभ्यास भी कर चुके हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं तेज चल दिया। ठीक है, कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए और धैर्य के साथ पढ़ते रहिए, बने रहिए हमारे साथ।